टेक केयर, बी सेफ और ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर ही बाहर निकले। अभी हम लोग कोविड-19 मतलब कोरोना वायरस के दिन में रह रहे हैं। तो इसमें हमको ये साल में ना कि ग्रोथ बल्कि ज़िंदा रहने की ज़्यादा ज़रूरत है, ज़िंदा रहने की ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। तो उसमें से एक जो है कि हम लोगों को कोरोना वायरस नहीं हो जाए, इसके लिए प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या लेने चाहिए, और हम लोग वो नेसेसरी प्रिकॉशंस लेते भी हैं। ठीक है, उसमें से ही एक है जो वेरी कॉस्ट इफेक्टिव और अवेलेबल अभी हो रहा है। तो जस्ट वो हम लोग देखते हैं क्या, वो क्या है। हम लोग जो खाते हैं वो टाइम पे तो हम लोग बहुत से प्रिकॉशंस लेते हैं खाने में, लाइक हम लोग गर्म पानी लेते हैं, ठीक है, जिसमें से हमारा खसा जो है वो ठीक हो जाए, उसमें से वायरस वगैरह रहे वो मर जाए, इसके लिए हम लोग गर्म पानी लेते रहते हैं 2 घंटे में, या जो कुछ भी है पीरियडिकली हम लोग लेते रहते हैं। उसके हिसाब से खाना खाते हैं। लेकिन ये सपोज़ हमारे नाक से अंदर जाएंगे तो क्या करेंगे? तो उसके लिए जो वायरसेस है वो एक जगह पे अटकते हैं, तो वहाँ पे अटकेंगे अगर उधर का टेम्परेचर हम लोग बढ़ाएंगे, ठीक है, विद इन अ पीरियड ऑफ टाइम, तो वो मरने के चांसेस ज़्यादा है। ठीक है, और उसके लिए एक सिंपल सा एक apparatus है, वो मैं दिखाऊंगा। ठीक है, वो एक्चुअली दूसरी चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, वेपर लेने के लिए, लाइक इन ब्यूटी पार्लर्स में यूज़ करते हैं, कफ एंड कोल्ड रिमूव करने के लिए वो यूज़ करते हैं, वही हम लोग इसके लिए यूज़ करेंगे। वो देखते हैं वो इंस्ट्रूमेंट कैसा है और कैसा हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। मेरा नाम है संतोष सकपाल। वर्किंग इमेज के लिए आइए देखते हैं ये वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिए और शेयर कीजिए जिनको इसकी ज़्यादा ज़रूरत है, और सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आप और वीडियोस देख सकें। ये वेपराइज़र है, वही जो मैं अभी बात कर रहा था आपके साथ। देखते हैं, ये रिलीव सूथर, क्लीन्स एंड रिफ्रेशेस। चाहिए कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है? आइडियल वेपराइजर्स फॉर फेशियल ट्रीटमेंट, आइडियल फेशियल ट्रीटमेंट both for clean and smooth faces, beautiful for beautiful skin, good for glowing smooth skin complexion. ब्यूटी पार्लर यूज़ कर सकते हैं फॉर सॉफ्टनिंग नेल्स, पेडिक्योर एंड मैनिक्योर। स्मूथ शेव फॉर मेंस टू सॉफ्टन एंड क्लीन शेव. Breathing relief for amazing breathing freshness and charming look. Cough and cold, nasal inhalation treatment for cough and cold. तो ये कैसा यूज़ करने का हम लोग देखते हैं और अंदर खोल के देखते हैं। एक मिनट, ये इसका इंस्ट्रक्शंस देखते हैं पहला कि क्या है। ओपन लीड एंड पोर वाटर बिफोर यूज़ करने के पहले उसमें पानी डालें और यूज़ करें। फिल अप टू मैक्सिमम लेवल ऑफ लेज़र एज रिक्वायर्ड. प्लग कॉर्ड इन सॉकेट. यूज़ ओनली विथ 220 वोल्ट, जो अपना नॉर्मल वोल्टेज रहता है उस पे ऊपर यूज़ कर सकते हैं. डू नॉट टिल्ट व्हेन इन यूज़. अगर ये आप जो टाइम पे यूज़ करते हैं तो आप टिल्ट मत करो, मतलब इंक्लाइन ऐसा टिल्ट मत करो. इट इज़ नॉट रिकमेंडेड टू ऐड एनी प्रेशर और टू यूज़ हार्ड वाटर. इसके ऊपर कोई भी प्रेशर मत यूज़ करो और इसमें हार्ड वाटर भी यूज़ मत करो. स्विच ऑफ बिफोर पोरिंग एडिशनल वाटर. अगर आपको एडिशनल वाटर डालने का है, अगर कम वो लगता है तो पहला स्विच ऑफ करो और उसमें एडिशनल पानी डाल दो. उसके लिए कॉशियस क्या है लेने के लिए? कॉशियस लेने के लिए कि नॉट रिकमेंडेड फॉर एडिंग सॉल्ट टू इंक्रीज वेपर प्रेशर. आप वेपर प्रेशर ज़्यादा आने के लिए आप सॉल्ट मत यूज़ करो और इसमें सॉल्ट मत ऐड करो. डू नॉट यूज़ हार्ड वाटर. हार्ड वाटर मतलब जिसमें मिनरल्स वगैरह ज़्यादा डिज़ोल्व रहते हैं, तो वो मत यूज़ करो, जो कि बॉयल होने के लिए थोड़ा हार्ड रहता है. कीप अवे फ्रॉम रीच ऑफ चिल्ड्रन. चिल्ड्रन से बच्चों से आप दूरी रखो. ठीक है, अभी हम लोग खोल के देखते हैं कि कैसा है एक्चुअली ये वेपराइज़र. चलो ये खोल रहा हूँ मैं. इस लुक डिसेंट अच्छा दिख रहा है ये. इसको 230
230 वोल्ट की ये दी हुई केबल दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा, ये वेपर शायद बाहर आने के लिए है, अंदर एक, अच्छा ठीक है। ये मग जैसा है, अरे ये लगता है मग जैसा भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें कितना पानी रखने का, कितना कम हो गया तो और डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम, मीडियम, लो, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं अब कम हो जाता है तो आप स्विच ऑफ करके, जैसे उसमें बोला है स्विच ऑफ करके आप और पानी ऐड कर सकते हैं और वापस आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है। ये इसमें जाएगा, पानी डालेंगे इसमें और ये सब हम लोग बंद कर सकते हैं, ठीक है। ये है, शायद हम लोग अभी इसमें पानी डाल के देखते हैं, ठीक है। अभी ये हम लोग इसमें पानी डाल के देखते हैं, ठीक है। ये खुला हुआ है, मैंने ये ले रहा हूँ, मैं ये बाजू में रख रहा हूँ और ये प्लग है, मैं लगा रहा हूँ। ये पानी डालने के बाद हमको स्विच ऑन करना है, जैसे कि उन्होंने इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है। ये अभी मैं पानी डाल रहा हूँ, यहाँ कहाँ पे है, हाँ ये मार्किंग है यहाँ पे, मैं ठीक है, मैं यहाँ पे डालता हूँ, यहाँ तक डालता हूँ, यहाँ तक डालता हूँ। ये पानी में अभी बाजू में रख रहा हूँ मैं इसमें डाल के पूरा, ठीक है। ये अभी मैंने बराबर बिठा दिया है, चालू करता हूँ, ये अभी चालू हो गया। ये अभी गर्म हो जाएगा, ठीक है। कट कर या अभी हम लोग देख सकते हैं जस्ट 1 मिनट में, मुझे लगा था ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन ये फटक से जो वेपर्स हैं वो बाहर आने लगे। हाँ, दिख रहा है आपको, हाँ ये देखो, और ये आप ले सकते हैं, ठीक है। सी ठीक है, आप देख सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।